देश को आजाद कराने के लिए काफी लोगों ने लड़ाई की, लेकिन उसमें क्या हुआ? लोगों ने लड़ाई की, मार काट हुआ, आजादी मिली? नहीं मिली। लेकिन जब गांधी जी आए, शांति से उन्होंने अपना काम किया, बिना मार धाड़ किए, तब आजादी मिल गई उन्हें। गांधी जी के लिए आपने कहा कि उन्होंने शांति से आजादी दिला दी। ये बताओ कि जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ और जब लाशें ट्रेनों पर पाकिस्तान से हिंदुस्तान आई, उन लाशों का जिम्मेदार कौन था? नाम बताओ। गांधी। हाँ, थे ना गांधी जी? आपने कहा हमने नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि बेटा, हाथी के दांत दिखाने के कुछ और हैं, खाने के कुछ और हैं।